दिनेश क्या हुआ? आज कंसल्टेशन है तुम्हारी, करनी नहीं? यार 2 घंटे बाद है, बुरा हाल है, कोल्ड बहुत हो रखा है। 2 घंटे है ना? हाँ 2 उठो घंटे है। उठो फिर आओ। आओ 1 मिनट आओ तो सही मेरे साथ। आ जाओ आ जाओ। यहाँ बैठो। लेटो लेटो। हे रेकी ऊर्जा मेरे हाथों से प्रवाहित हो। 10 मिनट के रेकी उपचार से दिनेश पूरी तरह से स्वस्थ हो गए हैं, स्वस्थ हो गए हैं, स्वस्थ हो गए हैं। दिनेश, दिनेश कहाँ गया? ये तो कंसल्टेशन में लग गया। 10 मिनट में कमाल हो गया रेकी ऊर्जा का। जय हो रेकी, मजा आ गया।